ना बोलना सीखिए, वरना जिंदगी भर लोग इस्तेमाल करते रहेंगे। जब तक तुम हाँ कहते रहोगे, लोग तुम्हें पसंद करेंगे। जिस दिन ना कहा, वही लोग तुम्हें बदलने का इल्जाम देंगे। हर किसी को खुश करने के चक्कर में खुद को मत भूलो। सीखो खुद के लिए खड़े होना, क्योंकि लोग अपने फायदे के लिए तुम्हें झुकाने में माहिर हैं। जरूरी नहीं कि हर किसी की उम्मीदों पर खरा उतरो। कभी कभी खुद के लिए जीना भी जरूरी है।